दोस्तों, एम के वर्ल्ड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और मैं आ चुकी हूँ एक नई जगह आपको घुमाने के लिए। एक्चुअली क्या है कि ये हम जिस जगह पे आए हैं ये नाहन से मुश्किल से मेरे ख्याल से आधा घंटा लगता है। और एक हिल स्टेशन है, इसका नाम है निहोक। ये बहुत खूबसूरत एक जगह पे है और यहाँ पर कुछ रिजॉर्ट बने हुए हैं। एक बात ये है कि हमारा जो इलाका है ना, ये बहुत अच्छा टूरिस्ट प्लेस बन सकता है, लेकिन बन नहीं पाया। पता नहीं इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, बट जब ये बनेगा ना ये जगह, तो मसूरी वसूरी सब फेल हो जाएंगे। और अभी हमारे एक्चुअली क्या है कि हमारे कुछ रिलेटिव्स हैं, तो उन्होंने यहाँ पर एक प्रॉपर्टी खरीदी है। हम उस प्रॉपर्टी को विज़िट करने आए हैं और हम यहाँ पे एंजॉय करेंगे। और मैं वीडियो में आपको उस प्रॉपर्टी को घुमाऊँगी। आने वाले टाइम में यहाँ पर एक रिजॉर्ट बनेगा इस प्रॉपर्टी में, और तब मैं अपने वीडियोज़ में डालूँगी। और आप यहाँ आ सकते हैं ऑनलाइन बुकिंग करके या ऑफलाइन। ओके, तो चलते हैं।